ये बताइए, ये आपके पापा हैं? हाँ जी। ठीक है। तो आपने हमारी वीडियो ही देखी थी। हाँ, वीडियो देखा है। वीडियो देखने के बाद में जब आप यहाँ आए, वहाँ से तो आ गए, हाँ, क्या लोग आए साथ में इनके? 3-4 लोग आए थे। 3-4 लोग आए थे। हाँ। जब आए तो काफ़ी आपने सोच विचार किया था, कराएं ना कराएं, हाँ। कराएं नहीं कराएं। तो आप हमसे जो कह रहे थे कि क्या गारंटी है, क्या जिम्मेदारी है। हाँ। हाँ। हमने बहुत इलाज करा लिया इनसे, ये बिल्कुल ठीक नहीं हो पा रहे। हाँ जी। तो मतलब कहने में आपने कोशिश ये करी कि हम वापस चले जाएं। हाँ। थोड़ा सा हमने भी समझाया कि देखो जब इतने दिन से इलाज ले रहे हो तो हमारे पास भी इलाज लेकर देख लो। आपने फिर ये सोचा कि क्या नाम, चलो इलाज ही ले लेती हैं। फिर हमने जब पहली सीटिंग दी तो इन्हें कुछ आराम लगा, आप अपने घर चले गए। आप हरियाणा से, वहाँ से हैं? पलवल से। पलवल से। पलवल हरियाणा में पड़ता हाँ, है। पलवल हरियाणा। हाँ, पलवल से हैं आप। तो जब पलवल से हैं, आपने जब आराम मिला तो आप जो है एक दिन की हमारी छुट्टी पड़ जाती है फ्राइडे की। फ्राइडे के बाद में आप दोबारा आए। क्या आप थोड़ा सा ये बताएं आप कि आपका कुछ माइंड सेट हुआ है या कुछ आराम लगा है या नहीं लगा, वो सब आप बताएं। जो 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 लोग मतलब यहाँ आते हैं, सोचते हैं और चले जाते हैं, मतलब मान के चलिए कुछ लोग भड़का देते हैं तो उसके उसमें चले जाते हैं, तो उन्हें क्या मैसेज दोगे आप? तो मेरे को तो इतना आराम मिला, पहले तो मैं बाथरूम तक मेरे को एकदम जाता था तो सुन्नाटपन और एकदम ऐसा लगता था जैसे बेड पे आया हूँ, फिर अब गिरा। हाँ, और आपके ऑपरेशन बोल ही रखा था हर जगह। ऑपरेशन हो रहा था, पर अब तो मेरे को इतना आराम है। अभी मैं करीब यहाँ से पुणे तक गया था, यहाँ तक करीब 500-700 किलोमीटर घूमा था। 500 ऐसा मीटर। कुछ नहीं हुआ मेरे। ठीक है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। हाँ, दर्द नहीं हुआ। और फिर आके फिर मैं यहाँ पे भी आया था, फिर मैं अंदर घुसा था, ऐसा कुछ नहीं। फिर यहाँ से ऊपर भी गया था, मेरे को आराम मिला। आपने मुझसे ये पूछा था जब मैंने ट्रीटमेंट दिया, क्या मैं ऊपर चढ़ सकता हूँ? हाँ। याद है नहीं है? हाँ जी। मैंने कहा बिल्कुल ऊपर हाँ जी, चढ़ो। हाँ जी। मैंने ये कह दिया आप नब लें, आप बैठ लें, आप कहने में मतलब लेट लें, आप जो मर्जी चाहे वो करें। जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे हम बिल्कुल खत्म कर देंगे। आपको साइट का सिंड्रोम है और आपको डॉक्टर साहब मतलब स्कॉलरशिप है, स्कॉलरशिप है। तो मतलब इन्हें ये क्या नाम है, तुम्हारे इन्हें बीमारी है क्योंकि इनकी कमर भी टेढ़ी है। हम धीरे धीरे इनकी कमर भी सीधी करेंगे। कमर का दर्द तो हाँ बिल्कुल खत्म हो गया। हाँ, तो वो कमर का दर्द बहुत बहुत ये खुशी की बात है। जो आपका नस का दर्द है साइड का वाला, हाँ, ये है। वो ठीक होगा। क्या हम ये कहते हैं आपसे, ठीक है, आपने हमने जो भी पैसा दिया हम उसमें शो नहीं कर रहे। ये बताइए अगर हम उस पैसे के अलावा आपसे जो है 5,000 रुपये और देंगे हम, आप ऑपरेशन कराएं, क्या ऑपरेशन में राजी हो जाएंगे? तो मैं 5,000 दे दूँगा, 10,000 दे दूँगा जी। दर्द होते नसल में दर्द होते मैं ऑपरेशन नहीं कराऊंगा। तो ये ऑपरेशन वालों को क्या राय दोगे आप? मतलब ये ऑपरेशन तो कामयाबी ना बताना, डॉक्टर जो भी कामयाबी है 100 में से 5% कहेंगे कि ऑपरेशन करा लो, 95% तो ये कहेंगे कि बिगड़े हो जाएंगे। हाँ जी। हाँ, तो आपको अब तक पूरा यकीन है कि हो जाएंगे? बस बहुत बढ़िया बात है। अपने ऊपर भी है। यही खुशी है आपकी बहुत है और यही भरोसा होना चाहिए। मैं चीज़ें देखिए भरोसा का सारा, जब आप भरोसा नहीं कर रहे थे तो बिल्कुल नहीं करते, हम अपनी बचत कर रहे थे, आप लें न लें। आज भरोसा कर रहे हैं, हम भी अपना भरोसा कर रहे हैं, तो हम ट्रीटमेंट देंगे, कितना भी कुछ भी हो हम भी ठीक है। आप बिल्कुल खुश रहे, अपने जो भी कर रहे हैं वो करते रहे, थोड़ी एक्सरसाइज वगैरह भी करते रहे, अपने बैठे उठे पूरा कुछ भी। ठीक है जी।